नमस्कार। मेडिसिन रिव्यूज़ में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बहुत सारी माताएं अपने बच्चों को ओकासेट सिरप देती है। क्या ये सेफ है? इसे कैसे इस्तेमाल करना है? इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या है? इसे कौन कौन से विकारों में इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बारे में हम जानकारी लेंगे। दोस्तों, ओकासेट सिरप का कंटेंट है सेट्रिजिन। ये जो ओकासेट सिरप है, यह एंटी हिस्टामाइन कैटेगरी में आता है, यानी कि हिस्टामाइन के विरोध में ये काम करता है। अब ये हिस्टामाइन क्या करता है? अगर बॉडी में हिस्टामाइन रिलीज हो गया तो आपको एलर्जी होती है। यही हिस्टामाइन के कारण आपको हे फीवर, खुजली, कंजक्टिवाइटिस यानी कि आँखों के बारे में एक बीमारी है कंजक्टिवाइटिस, वहाँ पर कंजक्टिवा का इन्फ्लेमेशन होता है। आँखों से पानी आना, नाक से पानी आना, छींक आना, खुजली किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, बॉडी में अगर खुजली आती है तो बच्चों को ये सिरप देते हैं। इसके इस्तेमाल से तुरंत हे फीवर, कंजक्टिवाइटिस की जो एलर्जिक कंडीशन है वो दूर हो जाती है। आँखों से अगर सर्दी के कारण पानी आता है तो ये देते हैं। नाक बहता है तो इससे रोका जा सकता है। बच्चों को छींक आती है या खुजली आती है तो ऐसी कंडीशन पर दे सकते हैं। अगर बच्चे बाहर खेलते हैं, घर में आते हैं और बाद में ये जो है आप बच्चों को दे सकते हैं। अगर बच्चों को खुजली है, अभी बाहर से खुजली कैसे आएगी? जो ग्रास होता है, ग्रास पर मौजूद जो भी एलर्गन है उसके कारण होती है एलर्जी। ऐसी कंडीशन में स्किन पर रेडनेस आता है, खुजली आती है। यह बहुत ही सेफ ऐसी सिरप है। सिप्ला का प्रोडक्शन है जिसकी कॉस्ट सिर्फ 18 रुपीज़ और 67 पैसा। बहुत सारे डॉक्टर्स इसे बच्चे अगर मिट्टी खाते हैं तो एनएस के आसपास उन्हें खुजली आती है, उसे दूर करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। मगर उसके साथ आपको अल्बेंडाजोल या अल्बेंडाजोल और आइवरमेक्टिन की सस्पेंशन देना चाहिए। इसके साइड इफ़ेक्ट्स है, अगर बच्चों को ज़्यादा डोज में गया तो बच्चे स्लीपी मूड में आ जाते हैं, यानी कि उन्हें नींद आ सकती है या डिजीनेस हो सकता है, ड्राउजीनेस भी हो सकता है। अपना अलर्टनेस यानी कि माइल्ड अलर्टनेस ये खो देते हैं। तो इसी कारण बच्चों को आप ये देते हैं तो बच्चों को खेलने कूदने के लिए बाहर ना भेजें। अब बात करते हैं इसकी डोसेज की। 2 साल के ऊपर के बच्चों को उनके वेट के हिसाब से डॉक्टर डोज तय करता है। 2 से 5 साल तक आप 5 ml दे सकते हैं वेट के हिसाब से। इसलिए ये दवा विदाउट प्रिस्क्रिप्शन ना खरीदे, बच्चों को ना दें। चाहे कितना भी रिव्यू परफेक्ट क्यों ना हो, डोज डॉक्टर को पूछ के ही देना चाहिए। हम जो भी वीडियो बनाते हैं यह डॉक्टर्स के खिलाफ नहीं बनाते। हम ये नहीं कहते कि आप डॉक्टर के पास ना जाके सीधा आप मेडिसिन के यूजेस जानकर बच्चों को दे दें। ऐसी गलती बिल्कुल ना करें। अब बात आती है रिव्यू क्यों बना रहा हूँ। ये रिव्यू इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप सावधान हो जाए, आपको ये प्रोडक्ट के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिले। अगर आपको वीडियो और दी जानकारी पसंद है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।